भाई इस भाई साहब को दिमाग देखना भाई। ओ भाई, अरे मूर्ख, ओ भाई बारिश में छाता भीग है गई तो तभी भिड़ के भी आने ये की क्या जरूरत है? तो क्या करें? छाता अभी छाता निकाल सिर रहे पे हैं। लगा के आओ। और इस साला, ये तुम सोच में ओ नहीं भाई, की। ठीक क्या भाई, बता दिया, थैंक यू। इससे कहते हैं बुद्धू भाई। भाई थोड़ा सा भी हंसी आई तो एक लाइक कर देना भाई। भाई इसको कौन सा दिमाग है भाई, बारिश में भीज रहे तभी भी ये छाता मुड़ पर रख कर चल रहे हैं। सुना तो भटके मन को राह दिखाता है।